हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आई होप स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। दोस्तों, आज हम देखेंगे P4 के बारे में। P4 इस ग्रुप के सबसे लास्ट मेडिसिन है। P4 ओल्ड एज में दिया जाता है। ओल्ड एज के लिए ये बहुत अच्छी रेमेडी है। तो आज हम देखेंगे P4 कहाँ कहाँ और कैसे काम करती है। दोस्तों, मेरा ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लग रहा हो तो लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए। अब देखते हैं P4 के जो वर्क है वो कहाँ कहाँ वर्क करती है। P4 हमारी अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट पे बहुत अच्छा काम देखने को मिलता है। P4 हमारे नर्वस सिस्टम पे बहुत अच्छा काम देखने को मिलता है। P4 हमारी गले से लेकर और लंग्स तक के जितने भी प्रॉब्लम है, प्राय सभी प्रॉब्लम को ठीक किया जा सकता है। क्रोनिक हो और एक्यूट दोनों कंडीशन में P4 को यूज किया जा सकता है। 50 के ऊपर 60 के 50, 60, 70 एज के जितने भी ओल्ड एज लोग हैं उनके ऊपर ये बहुत अच्छा वर्क करती है। P4 से अस्थमाटिक बहुत जल्दी ठीक किया जा सकता है। P4 से जितने भी लैरिंग्स के प्रॉब्लम हो, ब्रोंकाइटिस हो, अस्थमा हो, इसे बहुत जल्दी दूर किया जा सकता है। P4 से फीवर, यदि कफ की वजह से फीवर हो रहा हो, क्रोनिक फीवर हो, तो उसे भी P4 से ठीक किया जा सकता है। P4 में F1 और P1 के जो गुण हैं, ये दोनों गुण P4 में देखने को मिलता है। क्योंकि बहुत सारी प्लांट P1 से और F1 से लिया गया है, इसीलिए ये नर्वस सिस्टम पे बहुत अच्छा काम करता है। किसी पेशेंट को चक्कर आ रहा हो तो उस कंडीशन में P4 को अकेला ही दिया जाए तो वो काम करता है। P4 से किसी तरह से कफ हो गया हो, पुरानी खांसी हो गया हो, तो उस कंडीशन में भी हम P4 को यूज कर सकते हैं। P4 से जितने भी कफ की डिसीज है, ओल्ड एज में कफ बहुत ज़्यादा बढ़ता है, तो उस समय P4 बहुत अच्छा काम करता है। P4 से किसी तरह से निमोनिया हो गया हो, अस्थमा हो गया हो, ब्रोंकाइटिस हो गया हो, तो उस पर बहुत अच्छा रिजल्ट देखते हैं। P4 से किसी तरह से दमा हो आ रहा हो, बुढ़ापे में कुकर खांसी हो गया हो, हमेशा ऐसे करते रहता हूँ, उस पेशेंट के लिए ये अमृत के जैसे काम करता है। P4 को A1 के साथ और C1 के साथ या C ग्रुप के मेडिसिन के साथ दिया जाए तो बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। किसी को कफ़ को निकालना हो तो कफ़ निकालने के लिए ये बहुत अच्छी मेडिसिन है। P4 को B के साथ दिया जाए तो कफ़ को ढीला करके उसे बाहर निकाला जाता है। P4 को यदि हम F1 के साथ देते हैं तो ये और स्ट्रांग हो जाता है। ऑलरेडी F1 की बहुत सारी प्लांट इसके अंदर यूज होता है। यदि हम F1 को और एक्स्ट्रा दिया जाए, P1 P4 के साथ अल्टरनेट F1 दिया जाए या इसके साथ मिक्स करके दिया जाए, तो इसकी जो काम की जो गति है वो बहुत तेज़ हो जाती है। इसीलिए दोस्तों, P4 को किसी भी ओल्ड एज आफ्टर 50 उस एज में अगर इस मेडिसिन को यूज किया जाए तो बहुत जल्दी हमें लाभ देखने को मिलता है। P4 से किसी तरह से यहाँ मुंह से लेकर और हमारे गले से लेकर लंग्स तक के कहीं पर भी सूजन आया हो, सूजन की वजह से सांस लेने में तकलीफ़ हो रहा हो, तो उस कंडीशन में भी ये बहुत अच्छा काम करता है। अब देखते हैं इसकी डाइल्यूशन। यदि हम फर्स्ट डाइल्यूशन यूज करते हैं तो रुका हुआ किसी तरह से कफ, रुका हुआ कोई भी चीज़ें वो जल्दी ठीक हो जाता है। किसी तरह से कफ को बाहर निकालना हो, कफ पीला हो गया हो, कफ सफ़ेद निकल रहा हो या कफ निकल नहीं रहा हो, तो उस कंडीशन में हमें P ग्रुप को A1 के साथ या P4 A1 और C ग्रुप के साथ दिया जाए तो ये बहुत जल्दी कफ को निकाल देता है। वही सेकेंड डाइल्यूशन से जितने भी
क्रोनिक डिसीज है, जैसे अस्थमा है, ब्रोंकाइटिस है, तो इस तरह से जितनी भी डिसीज है क्रोनिक में, वो सभी P4 से ठीक किया जा सकता है। थर्ड डाइल्यूशन से किसी तरह से सूजन हो, कफ बहुत पुराना हो, बहुत दिनों से चल रहा हो, तो उस कंडीशन में हमें P4 को देखना चाहिए। P4 के फोर्थ डाइल्यूशन से किसी तरह से ऑक्सीजन लेवल कम हो गया हो, कहीं पर भी ऑक्सीजन के सप्लाई कम मिल रहा हो, नर्वस सिस्टम बहुत वीक हो गया हो या चक्कर आ रहा हो, नर्वाइन के जितने भी डिसीज है, तो P4 से इसे ठीक किया जा सकता है। बुढ़ापे में लंग्स कमज़ोर हो जाता है, तो कमज़ोर होने की कंडीशन में भी P4 को F1 के साथ दिया जाए तो बहुत जल्दी लाभ देखने को मिलता है। ओल्ड एज में बहुत सारी लोगों को नशे की आदत होता है, जैसे बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू, तो इस चीज़ें, ये ऐसी चीज़ें लेने से उनकी जो लंग्स में है उसके बहुत दुष्प्रभाव होता है, तो उस समय उन्हें P4 दिया जाए तो बहुत जल्दी लाभ देखने को मिलता है। अब देखते हैं इसके 5th से लेकर 10 डाइल्यूशन तक जितने भी डीजनरेटिव डिसीज है वो बहुत जल्दी आराम मिल जाता है। तो डीजनरेटिव डिसीज को हम P4 से ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये रहा P4 के कुछ काम। अब देखते हैं एक फार्मूला कि हमें किसी तरह से बुखार आ रहा हो, खांसी है, कफ है, ओल्ड एज में, बुढ़ापे में, तो हमें P4, B, A2 ये 3 मेडिसिन को दिया जाए तो कफ को ढीला करके कफ को बाहर निकाला जाता है। अस्थमा के अटैक, किसी तरह से लंग से जुड़ी हुई डिसीज हो, तो ये 3 मेडिसिन से बहुत जल्दी उसको ठीक किया जा सकता है। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। कल और एक वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।